चलो बेटा बॉलिंग बॉलिंग। हेलो दोस्तों, बैक टू माय यूट्यूब चैनल कॉमेडी शॉर्ट वीडियो में आपका स्वागत है। अबे यहाँ कहाँ पहुँच गए बे? बॉलिंग कराओ। बड़े खतरनाक लोग हैं। साला तुम तो मरे जा रहे हो खांसते खांसते। घर से दवाई खा के आना चाहिए था तुमको। क्या उधर जाके बॉलिंग कराओ। वीडियो को लास्ट तक देखना दोस्तों, बहुत मजा आने वाला है। ये कैसे हो गया? ये उठे। हाँ साला हम नहीं खेलेंगे। खांसी के दम पे चीटिंग कर रहा है। बेटा खेलना तो पड़ेगा। तुम बल्लेबाजी किए हो तो वो भी करेगा। और अभी तो रुको। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर भी कर देना दोस्तों, सब्सक्राइब भी कर लेना दोस्तों। ऐसा ही वीडियो लाता रहूंगा।